हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एबी वीडियोस। फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया और साथ ही छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम शुरू हो जाते हैं। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूंगी वो स्वादिष्ट होने के साथ साथ इन सब प्रॉब्लम से भी छुटकारा दिलवाएगी। तो देख लेंगे इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। इसके लिए चाहिए हमें 1 चम्मच देसी घी, 2 चम्मच यहाँ पर मैंने चीनी के लिए हैं। ये आप अपनी लाइकिंग के हिसाब से ज्यादा या कम भी कर सकते हैं। 1 छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने बेसन रखा है। फ्रेंड्स, हम बेसन वाला दूध बनाएंगे। थोड़े से बादाम रखे हैं, इनको या तो आप 2 पीसेस में कट कर लीजिए या इनको एक एक बेलन मार के थोड़ा सा क्रश कर लीजिए। थोड़ी सी चाहिए होगी हमें हल्दी और दूध। 2 कप दूध बनाएंगे हम। बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने ये जो बादाम थे उनको क्रश कर लिया एक बेलन मार के। और अब हम देसी घी को एक पैन में डालेंगे। 1 चम्मच देसी घी। ये जो हमारे बादाम हैं इनको पहले रोस्ट कर लेंगे हल्का सा घी में, लाइट ब्राउन होने तक। ये देखिए, लाइट ब्राउन से हो गए हैं, अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम इन बादामों को निकाल लेंगे। ये बादाम कटोरी में निकाल लेंगे। अब हम फ्लेम को बिल्कुल लो पर ही रखेंगे। अब ये जो बेसन है वो ऐड कर देंगे। 1 चम्मच बेसन हमने रखा था और साथ ही ये जो पिंच हमने हल्दी रखी थी, 1/4 चम्मच हल्दी जो रखी थी वो भी साथ ही डाल देंगे। थोड़ा सा इसको भूनेंगे। फ्लेम बिल्कुल धीमे रख के स्पून लगातार इस तरह से चलाएंगे। फ्रेंड्स, बस 1 मिनट ही लगता है क्योंकि ये बहुत कम क्वांटिटी होती है इसमें बेसन की, तो जस्ट 1 मिनट ही लगता है इसको अच्छे से भूनने में। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। थोड़ा सा दूध ऐड करके इसको इस तरह से घुमा देंगे ताकि इसमें दूध में लम्स ना आए। और साथ ही जो चीनी रखी थी वो ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, थोड़ा टेस्ट और अच्छा करने के लिए इसमें हम थोड़ा छोटी इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया लगता है। अब धीरे धीरे करके बाकी का दूध भी ऐड कर देंगे। और अच्छा बॉयल आने तक इसको हम पकाएंगे। ये देखिए, दूध में अच्छा बॉयल आना शुरू हो गया। बस 1 मिनट इसको इस तरह से हिला के हम पकाएंगे, बॉयल करेंगे। 1 मिनट के बाद फिर हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको सर्व करेंगे।
ये देखिए, ये जो एलिमेंट्स हैं इनको हम इस तरह से डालेंगे और इसके ऊपर दूध डाल देंगे। देखिए, बेसन वाला दूध जो कि सर्दियों में एक औषधि का काम भी करता है, बनकर रेडी है। बिल्कुल आप भी बनाइए इन सर्दियों में इस तरह से दूध और छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को दूर भगाइए। फ्रेंड्स, इसको रात को सोते टाइम पीने से बहुत ही ज्यादा फायदा होता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए और साथ में मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट एक और न्यू रेसिपी के साथ मिलेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।